आज मैं आपके लिए एक ऐसी वेबसाइट लेके आया हूँ वीडियो एडिटर के लिए, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। तो वीडियो को फटाफट से सेव कर लो। आ जाओ बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको आ जाना है इस वेबसाइट पर, ठीक है। इस वेबसाइट को जैसे ही आप अपने ब्राउजर पर सर्च करेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक। यहाँ पे आप देख सकते हैं जितने भी फेमस साउंड इफेक्ट है, यहाँ पे आपको सारे के सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये हो जाएगा, ठीक है। जैसे कहीं भी क्लिक करेंगे और उसके बाद अगर इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर नीचे इसके लिंक पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डाउनलोड का आ जाएगा, ठीक है।